My name is Prince. I study in 11th class. My school name is Government Senior Secondary School, Plera. We are work on Viksit Bharat Buildathon 2025 under the theme of Vocal for Local. Our team name is Tran. Our team members name is Bhavna, Madhu, Chetan, Prince. Our team in charge name is Shri Ashok Sharma. Our project is about on creative craft work from वेस्ट हाउस होल्ड प्रोडक्ट। अब हमने कुछ प्रोडक्ट्स वगैरह बनाए हैं। पहला प्रोडक्ट है कोकोनट सेल्फ ट्री, दूसरा है हमारा सनफ्लावर, तीसरा है हमारा बॉल सेल्फ। अब आपको हम एक एक करके इनकी जानकारी बताएंगे कि हमने ये कैसे बनाए हैं, इसके हमने क्या किन चीज़ों का प्रयोग किया है, आपको एक एक करके बताते हैं। पहले हमारा कोकोनट ट्री, इसके बारे में भावना जी आपको बताएंगे। कोकोनट शेल ट्री में हमने कोकोनट शेल का प्रयोग किया है और इसमें हमने एक पेड़ की टहनी और अन्य सजाने की कुछ चीज़ें ली हैं, जिसमें पहले हमने कोकोनट को इसमें चिपकाने के लिए अच्छे से आकार दिया है तथा इसे हम घर में सजाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। इसका लाभ यह है कि इसे इधर उधर फेंकने से कोई खतरा नहीं होगा, ना ही कोई प्रदूषण होगा तथा इससे कोई हानि भी नहीं होगी। धन्यवाद। तो हमने सनफ्लावर बनाने के लिए पहले तो एक चार्ट काट लिया और उसे फोल्ड किया और उसके बाद ये 2 हरे पेज का यूज़ किया इन पत्तियों को बनाने के लिए, और इसकी टहनी बनाने के लिए एक चार्ट लिया और उसको फोल्ड किया और उसमें पिन लगा दी ताकि वो स्टेबल हो जाए, और इसमें यह गोल काट कर लगाया। इसका उपयोग आप घर की सजावट के लिए कर सकते हैं और यह बनाना भी बहुत आसान है। धन्यवाद। अब तीसरे नंबर पे है हमारा बॉल सेल्फ। बॉल सेल्फ इसको हमने गत्ते के प्रयोग से बनाए हैं। इसके लिए हमने मुख्य सामग्री का प्रयोग किया है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इससे पहले हमने गत्ते को काटा, उसमें गोल प्रकार की शेप ली और उसके बाद गोल या सर्कल से इसको चिपकाया है। उसके बाद कुछ मुख्य रंगों के साथ इसका डिज़ाइन बनाया है। इसका आप प्रयोग घर की सजावट, व्यवसाय में बेचने वगैरह के लिए भी कर सकते हैं। धन्यवाद।